सो हाय गाइस, कैसे हो आप? सबका स्वागत है अजीज गिफ्ट शॉप में। आज हम रिव्यू करने वाले एक बार फिर कलर्स पेन की, जो कि फेबर कैस्टल कंपनी का पेन है। 15 कनेक्टर पेन यानी 15 शेड है इसके अंदर। क्वालिटी चेक करेंगे किस तरीके का चलता है। तारीफ तो बहुत सुनी है इसके बारे में, ऊपर से कॉस्टली भी होता है थोड़ा सा औरों के मुकाबले। जो ये कलर है, इन कलर्स के मुकाबले सबसे कॉस्टली फेबर कैस्टल का है, जो कि पुराना ब्रांड है, जो काफ़ी चलता भी है। स्कूल वाले प्राइवेट स्कूल में जो लिख के देते हैं कि भाई कौन सी कंपनी का लाना है, तो उसके बारे में लिख देता है फेबर कैस्टल का कलर लाना है, यानी कि ब्रांड काफ़ी अच्छा है। बाकी ये सब तो अपनी अपनी जगह भी सही है। तो चेक करते हैं। 85 रुपीज़ 15 शेड। तो चलिए ओपन करते हैं। अगर दोस्तों गाइस, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए। आने वाली वीडियो में आपको कौन सा कलर सेट देखना है कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए। चलिए ओपन करते हैं। इसी का नाम रख दिया कनेक्टर पेन। ये थोड़ा सा इसमें लगा रखा है, कनेक्ट नीचे भी है। इसमें 2 ब्लैक पेन दे दिए। ये देखिए, कुछ इस तरह का कनेक्ट रहता है एक दूसरे से, ताकि इधर उधर ना हो जाए, खोए ना। चला के चेक कर लेते हैं एक बार। तो गाइस, इसमें है कौन कौन से कलर शेड है देख लेते हैं। ब्लैक कलर हो गया, रेड, ऑरेंज, पिंक कलर, स्किन कलर, येलो एंड पैरेट ग्रीन, ग्रीन, डार्क ग्रीन, ब्लू, डार्क ब्लू, पर्पल, वॉलेट कलर यानी कि ये ब्राउन हो गया, डार्क ब्राउन, स्लेटी कलर एंड फिर से कंटिन्यू ब्लैक। कंटिन्यू इसमें 2 दे रखे हैं मेरे ख्याल से। चलिए चेक कर लेते हैं। किसी एक में तो गाइस, सबसे पहले हम ब्लैक को चेक कर लेते हैं।
तो गाइस काफ़ी अच्छे कलर है इसमें, देखिए जो कलर है सेम वही चला है। देखिए काफ़ी फाइन ग्रिप है इसकी, क्वालिटी देखिए काफ़ी अच्छी ग्रिप। इसकी निब की बात करें तो काफ़ी फिनिशिंग है इसकी निब में भी। ये देखिए इसमें ये पीछे गोल्डन शेड भी दे रखा है। प्लास्टिक मटेरियल काफ़ी अच्छा है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर आपको इस तरीके का कलर चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप कर सकते। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। टेक केयर, बाय बाय।